ये एक इंसान को बेहोश कर देगा। उसने इस सूखे ओक के पेड़ में 1000 छेद किए हैं और हर छेद में वह एक अखरोट ठूंस देता है। उसका सिर अखरोट पर इतनी ताकत से टकराता है, ये एक इंसान को झकझोर देगा, बेहोश कर देगा। यह काम एक पक्षी के लिए बिल्कुल सही है जिसमें जुनूनी बाध्यकारी प्रवृत्तियां हैं। एक भूखी गिलहरी बिना देख रेख वाले अखरोटों से भरे पेड़ को देखती है। यह बहुत ही लुभावना है, लेकिन एक चोंच से प्रतिशोध का जोखिम लेना जो ठोस लकड़ी को तोड़ सकती है एक बुरा विचार है अगर आपकी त्वचा मोटी नहीं है। और अगर आपकी खोपड़ी इतनी मोटी है कि आपने पहली बार में सबक नहीं सीखा, तो कठफोड़वा खुशी से फिर से सबक सिखाने के लिए तैयार है। और फिर से सीखें।